All crew landing stations. आ गया ऑलमोस्ट।
कृपया ध्यान दीजिए। एयर इंडिया को चेन्नई में निर्धारित समय से 15 मिनट पहले आगमन करते हुए खुशी है। कामराज अंतर्देशीय टर्मिनल में आपका स्वागत है। बाहर का तापमान 31 डिग्री सेल्सियस है। सभी अतिथियों से निवेदन है कि सीट बेल्ट के बंद किए जाने तक अपनी निर्धारित सीट पर ही बैठे रहें और ऊपर बने सामान कक्ष न खोलें। सामान कक्ष खोलते समय सावधानी बरतें। अब आप मोबाइल फोन का प्रयोग कर सकती हैं। एयर इंडिया नेटवर्क और पार्टनर एयरलाइन पर आगे जाने वाले अतिथि ग्राउंड स्टाफ को या ट्रांसफर डेस्क पर संपर्क करें। कृपया अपने सामने बैठे अतिथियों को पहले उतरने दें। जिन अतिथियों ने व्हीलचेयर की बुकिंग की है वे अपनी सीट पर ही बैठे रहें। अन्य सभी अतिथियों के उतरने के बाद आपकी सहायता की जाएगी। हमारे साथ यात्रा करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलने की उम्मीद करते हुए अब हम आपसे विदा लेते हैं। नमस्ते। Dear guests, Air India is pleased to announce 15 minutes early arrival at Chennai. Welcome to Kamraj Domestic Terminal, where the outside temperature is 31 degrees Celsius. Please remain in your designated seats and do not open the overhead bins until the seatbelt sign is switched off. Please take care while opening the overhead bins as loose items may have moved during the flight. You may now use your mobile phones. Guests connecting on Air India network and partner airline are requested to contact the ground staff or transfer desk. Please allow guests